चलो देखते हैं कैसे एयर फाइबर रिपेयर होता है। मौसम तो एकदम बढ़िया था, लेकिन हमारे एयर फाइबर का हालत खराब हुआ था क्योंकि इस पे रेड लाइट वाली प्रॉब्लम आ रही थी। सबसे पहले कस्टमर से फोन लेते हैं और अपने खुद के नाम पे एक कंप्लेंट करवा देते हैं। फिर आते हैं छत के ऊपर, जहाँ हमें अभी छोटा सेटअप करना है, क्योंकि क्या दिक्कत है अभी हमें इससे पता चलेगा। पोर्टल चेक किया तो पता चला इसके सर्विस वेरिफिकेशन में एरर आ रहा है। इसका मतलब प्रॉब्लम इस मशीन में नहीं है, प्रॉब्लम उस टावर में है। टीएचडी वालों ने बोला है कि डिवाइस को ऐसे सेट करके रख देना, बाकी 2 घंटे बाद आके चेक करना। 2 घंटे बाद आके पोर्टल चेक किया तो हमारा पोर्टल ठीक हो चुका था। फिर राउटर को भी देखा तो राउटर भी ग्रीन हो चुका था। काम हुआ खत्म और हम अपने घर भाग गए।